हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो यूडीसी के इंटरव्यू के लिए परेशान हैं कि इंटरव्यू कैसे लिया जाएगा, कौन से सवालात पूछे जाएंगे, टाइपिंग टेस्ट होगा या नहीं होगा। तो अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लर्न एंड अर्न से लर्न करें। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी अगली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सबको मिलते रहें। चलें स्टार्ट करते हैं अपना मेन टॉपिक। इंटरव्यू कैसे लिया जाएगा। तो जो इंटरव्यू पैनल होगा उसमें 19 और 21 ग्रेड के ऑफिसर्स होंगे। 4 लोगों का पैनल होगा। तो सबसे मेन बात आप लोगों की अपीयरेंस है। जब आपने इंटरव्यू के लिए जाना है, किसी भी इंटरव्यू के लिए जाना है, तो आपने वेल ड्रेस्ड होके जाना है। आपकी पर्सनैलिटी के हिसाब से आपने अपने आप को ड्रेसअप करना है। नेक्स्ट सवालात कैसे पूछे जाएंगे। तो बेसिकली जो क्लर्क, यूडीसी, एलडीसी के इंटरव्यूज़ होते हैं, इनमें से बेसिक नॉलेज में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या फिर कोई भी क्वेश्चन नहीं होती, सिर्फ आपका नाम पूछा जाता है, आपके पेरेंट्स क्या करते हैं उस बारे में पूछा जाता है, आपके बहन भाई कितने हैं, आप कहाँ रहते हैं और आप कोई जॉब कर रहे हैं या नहीं कर रहे, अगर कर रहे हैं तो कहाँ और उसकी ड्यूरेशन क्या है, यही बातें पूछी जाती हैं। तो अगर आपसे वैसे आपका बेसिक नॉलेज भी रेडी होना चाहिए। कोई मुश्किल इंटरव्यू नहीं होता, बेसिक नॉलेज में से होता है, इसलिए घबराना नहीं है। इंटरव्यू मुश्किल नहीं होता, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। बेसिक जनरल नॉलेज जो है वो आपका तैयार होना चाहिए। अगर आपसे वो कोई बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं तो आप उसका ईज़िली जवाब जो है वो दे सकते हो। इंटरव्यू से पहले एक मॉक इंटरव्यू प्रैक्टिस लाजमी करें, इससे आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्ड होता है। आप कंफ्यूज नहीं होंगे इंटरव्यू के टाइम। मोस्ट इम्पोर्टेंट एंड बार बार पूछा जाने वाला सवाल कि यूडीसी का टाइपिंग टेस्ट होगा या नहीं होगा। तो क्योंकि एडवर्टीज़मेंट में जो था वो यूडीसी का टाइपिंग टेस्ट नहीं लिखा हुआ था, लेकिन अगर हम देखें तो सियालकोट में जो इंटरव्यूज़ हो रहे हैं उनमें कैंडिडेट से टाइपिंग टेस्ट लिया गया है यूडीसी के लिए भी। तो बाकी हर रीजन का अपना अलग अलग हिसाब होता है। शायद फैसलाबाद में भी लिया जाए, तो आप लोगों ने इसकी तैयारी ज़रूर करके जाना है। तो आज की हमारी वीडियो यहाँ तक थी। अगर तो आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।